एक आदमी रिक्शा चलाते हुए जा रहा होता है। तभी एक रेड क्रिमिनल आगे छुपा होता है और आदमी का रिक्शा उसे मारकर छीन लेता। फिर रेड क्रिमिनल उस बेचारे का रिक्शा लेके भाग जाता है और आदमी बैठकर बहुत रोने लगता है, क्योंकि दोस्तों इस रिक्शे से ये अपना परिवार चलाता था। तभी बाइक से एक स्पाइडरमैन आ रहा होता है। फिर आदमी सब स्पाइडरमैन को बता देता है और स्पाइडरमैन उसे बैठा के उसका रिक्शा ढूंढने निकल जाता है। दोस्तों, क्या इसका रिक्शा इसे मिल पाएगा या नहीं? उसे देखने से पहले अगर आप पैसों से अधिक अपनी माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तभी स्पाइडरमैन पहुंच जाता है, देखता है वह नाच रहा है। तभी बाइक से उतर के उसे बहुत मार मारता है और उस आदमी का रिक्शा उसे वापस कर देता है।